मित्रों, आजकल की जीवन शैली ऐसी है कि लोग विभिन्न बीमारियों से ग्रसित हैं और दवा लेते लेते थक चुके हैं। ऐसे में आप रवि आयुर्वेद का सहारा ले सकते हैं और मेरे द्वारा सुझाए हुए नुस्खे को अपना सकते हैं। मैं रवि शर्मा यह जानकारी देने की भरपूर कोशिश करता हूं कि आप एक सरल और अच्छा घरेलू उपचार कैसे कर सकते हैं। आप हमारे हाथ में जो देख रहे हैं स्क्रीन पे, दिव्य सौ साड़ी प्रवाही है। यह दिव्य सौ साड़ी प्रवाही एक स्वदेशी निर्मित औषधि है और यह दिव्य फार्मेसी से निर्मित है। यह दवा इतना इम्पोर्टेंट है उनके लिए जिनको काश श्वास और प्रतिशय यानी सामान्य सर्दी हमेशा बने रहता है, उनके लिए है। यह औषधि 250 ml मात्र 50 रुपये में आपको मिल सकता है और मिल भी जाता है। इस दवा में आप देखेंगे तो इसका घटक जो है इस प्रकार से है: छोटी कटेली, काला बासा, सफ़ेद बासा, बनफसा, तुलसी देसी, छोटी पीपल। छोटी पीपल के बारे में हम बता दें कि मुख्य रूप से गले में जो खराश होता है उसके लिए प्रयोग किया जाता है, यानी नमोनिया के लिए प्रयोग किया जाता है। दालचीनी भी है, सोमलता है, सौंठ, लौंग है, तेज पत्र है, भांगड़ा है, अमलतास है, उसके बाद मुलेठी भी इसमें मिक्स है, काली मिर्च का पाउडर मिलाया हुआ है। और तो ये सारे घटक इसमें मिक्स हैं और ये किसी भी प्रकार से इसका साइड इफेक्ट नहीं देखा गया है और इसको खाने में भी इजी है। आप 10 से 15 ml दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं और इसका लाभ उठा सकते हैं। तो साथियों, हमें लगता है कि हमने इस दवा के बारे में, इस औषधि के बारे में सब कुछ बता दिया है। यदि हमारा प्रयास आपको अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।